कनुप्रिया, डॉक्टर धर्मवीर भारती। परिचय। भागदौड़ भरी जिंदगी में साहित्य एक मरहम की तरह सुकून देता है। इतिहास और वर्तमान ही साहित्य की नींव बनते हैं, परंतु इतिहास के कुछ क्षण हमें विवश करने लग जाते हैं, जब हम कभी दुखी, विद्रोही, वैरागी और कभी प्रतिशोध युक्त होकर मायूस हो जाते हैं। तब कवि और लेखक अपनी लेखनी से अनायास ही कुछ ऐसे समाधान सोच लेते हैं जो स्वयं इतिहास बनकर अमर हो जाते हैं। डॉक्टर धर्मवीर भारती की कनुप्रिया ऐसा ही काव्य गीत है, जिसमें कनु यानी कृष्ण, प्रिया यानी राधा के मनोभावों का चित्रण है और राधा की समस्त प्रतिक्रियाओं का चित्रण भी है। भारती जी की राधा कमजोर नहीं है, वह तर्कपूर्ण प्रश्न करना जानती है, वह भावुक है, परंतु कृष्ण से अपना स्थान मांगती है। उसने सहज मन से जीवन जिया, प्रेम दीवानी बनी, लेकिन आत्मविश्वास से भरी इतिहास में अपनी जगह भी मांगती है। मैं सारे गीत तो नहीं, कुछ विशेष गीत सुनाना चाहूंगी। बाल लीला और रास लीला के बाद कृष्ण बड़े समझदार हो जाते हैं। अब वो कर्म और धर्म का संदेश देते हैं। दार्शनिक बन जीवन दर्शन समझाते हैं। नंदग्राम और गोकुल धाम छोड़ द्वारिका नगरी जाकर एक नई इतिहास की पृष्ठभूमि तैयार करने में जुट जाते हैं, जिसका एक पड़ाव महाभारत युद्ध के समापन के साथ आता है। उधर कनुप्रिया कृष्ण के साथ बिताए मनोरम पलों को याद करती है। अशोक वृक्ष, कदम का पेड़, आम का पेड़, यमुना तीरे, सब जगह अपना स्थान बना रही है और कृष्ण को याद कर रही है। पहला गीत। ओ पथ के किनारे खड़े छायादार पावन अशोक वृक्ष, तुम यह क्यों कहते हो कि तुम मेरे चरणों के स्पर्श की प्रतीक्षा में जन्मों से पुष्पहीन खड़े थे। तुमको क्या मालूम कि मैं कितनी बार तुम्हारे लिए धूल में मिली हूँ। धरती में गहरे उतर जड़ों के सहारे तुम्हारे कठोर तने के रेशों में कलियां बन, ओपल बन, सौरभ बन, लाली बन चुपके से सो गई हूँ कि कब मधुमास आए और कब तुम मेरे प्रस्फुटन में छा जाओ। फिर भी तुम्हें याद नहीं आया, नहीं आया। तब तुमको मेरे इन जावक रचित पावों ने केवल यह स्मरण करा दिया कि मैं तुम्ही में हूँ, तुम्हारे ही रेशे रेशे में सोई हुई। और अब समय आ गया कि मैं तुम्हारी नस नस में पंख पसार कर उड़ूंगी और तुम्हारी डाल डाल में गुच्छे गुच्छे लाल लाल कलियां बन बिखरूंगी और खिलूंगी। ओ पथ के किनारे खड़े छायादार पावन अशोक वृक्ष, तुम मेरी ही प्रतीक्षा में कितनी ही जन्मों से पुष्पहीन खड़े हो।